हाँ, तो क्या तुम जानते हो कि एक ऐसा जानवर भी है जो कि स्पेस में वैक्यूम में भी जिंदा रह सकता है? सोचो ऐसा वाला फिश बनाए होगा ना, तो सुनो, इसका नाम है टार्डीग्रेड। ये वाटर पियर है, ये माइक्रोस्कोपिक क्रिएचर एक्सट्रीम हीट और कोल्ड रेडिएशन में भी, इवन जीरो ऑक्सीजन में भी सर्वाइव कर सकता है, यानी कि सर्वाइव कर लेता है, रह लेता है। नासा ने इसे स्पेस में भेजा था और गेस करो कि क्या ये वापस आया होगा जिंदा? गेस करो, है ना? मतलब अगर एलियंस अटैक करे ना तो बस टार्डीग्रेड ही जिंदा रहेगा, बाकी हम सब तो हिस्ट्री बन जाएंगे भाई। लाइक करो अगर तुम्हें भी लगता है कि ये छोटी सी चीज अर्थ की सुपरमैन है ना, और सब्सक्राइब करो अगर तुम भी इम्पॉसिबल सर्वाइवर की स्टोरी बनना चाहते हो तो। हाँ, सब्सक्राइब करो फटाक से गाइस, बाय।